आपको प्रीमियम प्रो में आ जाना है, फिर आपको टेक्स्ट सेलेक्ट करना है, फिर जो टेक्स्ट है वो आपको लिख लेना है। जैसे मैं टाइपराइटर लिख देता हूँ, फिर स्पेस की मदद से आप इसको बीच में ले आना, जहाँ भी आपको लाना है इसको छोटा कर देते हैं थोड़ा, तो एडजस्ट कर देते हैं। फिर आपको इफेक्ट्स में चले जाना है, यहाँ आपको क्रॉप सर्च मारना है, ओके। क्रॉप को अप्लाई कर देना है इस पर, इसको इसमें साइज का कर देते हैं पहले। फिर आपको क्रॉप के इसमें जाना है, राइट पे क्लिक करना है, फिर आपको क्रॉप पे सेलेक्ट करना है, फिर आपको ऐसे करना है, फिर आपको इसको F5 फ्रेम वहाँ पर लेके जाना है, इसको ऐसे कर देना है।